इतना डेंजरस जो हमारे लिए हाई भगाता हूँ। गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। कल जैसे कि मैंने बाल काट लिया था, आज सैटरडे है तो आज सुबह को ट्यूशन बना रहे हैं। यहाँ पे काट के रखा हुआ है सब कुछ। तो अभी जस्ट आ चुके हैं, तो अभी डिनर का टाइम हो चुका है। आज के टाइम बेसन की सब्जी और रोटी है। पापा अभी जस्ट आ चुके हैं और साथ में देखिए आम भी लेके आए हैं। देखिए आज पापा पूरे 11 बजे आए हैं। गैस देखिए अभी ताला लगाने जस्ट आया, तो देखिए कितना डेंजरस डॉग यहाँ पे, इसका आंखें देखिए कितना भयानक है। अगर आपको कैसे ब्लॉग सीखना है तो नीचे सब्सक्राइब बटन दबा देना।